Good morning, students, class 5. I hope you all are doing well. We started with lesson 6, air and water. We completed much of the properties of air. If you remember, what are the topics we have done yet? First is, let's begin. What is air? What are the components of air? Why is air important for us? Okay, now what are the components of air? That is oxygen, nitrogen, carbon dioxide. Oxygen, we have 21% oxygen, nitrogen 78%, and other gases including carbon dioxide is 1%. Okay, now we have additional gases also, like helium, neon, hydrogen, argon, krypton, ozone. Is more than that, we have water vapor, dust and smoke. Now, what is humidity? Humidity is the amount of moisture present in the air. The amount of water vapor that is present in the air is called humidity. Okay. Now, we also did the properties of air. What are the three major properties of air? First is, air has weight. Number two, air occupies space. And number three, occupies space means air has a definite volume, right? Now, number three is, air exerts pressure. Air has got certain pressure. And this air this pressure is called air pressure, right? Now we also did the layers of atmosphere, the five major layers of atmosphere. If you see the diagram, please see the diagram, come to page number 76. One is the troposphere, next layer is stratosphere, third layer is mesosphere, fourth layer is thermosphere, and the fifth one is exosphere. Now all these layers are dependent on the amount of distance between the earth and the layer. Okay, now see, troposphere is first, 12 kilometers troposphere, second till 50 kilometer we have stratosphere, till 80 kilometer we have mesosphere, till 700 kilometer we have thermosphere, and last one 10,000 kilometer we have exosphere, right? Now we also did, what is water? Definition of water. Why is water important for us? Which water is fit for human consumption? It is called potable water, right? Now, what are the sources of water? The three major sources of water are well, river, lakes, right? Sea, rainwater, most important. Now, we also learned about the three states of matter, right? The states of matter, kise kehte hain? This is एक पर्टिकुलर मैटर तीन स्टेट में फॉर्म होता है. ओके, इसके अलावा जो हमारे हमारे अर्थ में जो चीज़ें पाए गई हैं वो अलग अलग स्टेट में पाए गई है, तो उसे हम लोग स्टेट्स ऑफ मैटर कहते हैं. नाउ व्हाट इज़ अ मैटर? मैटर इज़ एनीथिंग दैट ऑक्यूपाई स्पेस इज़ कॉल्ड मैटर. मैटर के पास एक डेफिनेट वॉल्यूम होता है, वो स्पेस ऑक्यूपाई करता है. नाउ मैटर के तीन तरह के होते हैं. एक होते हैं सॉलिड, लिक्विड, गैस, जिसको हम लोग स्टेट्स बोलते हैं. नाउ वाटर की खास बात यह है कि उसके तीन स्टेट्स हैं. ओके, वाटर हैज़ गॉट थ्री स्टेट्स. वाटर इज़ अ मैटर एंड इट हैज़ गॉट थ्री स्टेट्स. पहला है सॉलिड, लिक्विड, गैस. ना सॉलिड में आप देखोगे आइस सॉलिड पार्ट है, जो वाटर ही होता है. जब वो मेल्ट होता है लिक्विड बन जाता है, जो फॉर्म करता है वाटर. एंड थर्ड फॉर्म इज़ अ वाटर वेपर, जो गैस फॉर्म करके होता है, जो लिक्विड से गैस में ट्रांसफॉर्म होते हैं. एंड दिस इज़ कॉल्ड वाटर वेपर. ओके, ना इस प्रोसेस को अलग अलग प्रोसेस है. कोई मेल्टिंग है, किसी का फ्रीजिंग है, किसी का वेपराइजेशन है. अलग अलग टेम्परेचर पे होता है, जिसे हम लोग बॉइलिंग पॉइंट और फ्रीजिंग पॉइंट बोलते हैं. बट दैट इज़ नॉट मैंशन इन द बुक. ओके, वैन इट विल बी मैंशन आई विल एक्सप्लेन यू मोर फुली. राइट नाउ यू जस्ट रिमेंबर, वाटर हैज़ गॉट थ्री स्टेट्स, दैट इज सॉलिड, लिक्विड, गैस. इन द सॉलिड स्टेट्स इट इज आइस, इन द लिक्विड स्टेट इट्स वाटर इज वाटर ओनली, एंड इन द गैसियस स्टेट इट इज वाटर वेपर. Now we all talked about the properties of water. What are the major properties of water? Okay, water is the main constituent of blood. Water is present in the blood also. Water is an important constituent. Any function of the body, हमारे body में कोई भी function होती है, it's mainly because of water. और वो एक important constituent है, important aspect है हमारे body का. Water can exist in all three states of matter. Okay, now solid water is less dense. Solid water less dense होते हैं, और liquid water सॉलिड वाटर लेस डेंस होता है लिक्विड वाटर से, इसलिए वो फ्लोट करते हैं, राइट? मैं आइस हमेशा देखिएगा फ्लोट करेगा, बिकॉज उसकी डेंसिटी जो है वो वाटर से कम है, और जिसकी डेंसिटी वाटर से ज़्यादा होती है वो सिंक कर जाते हैं. वाटर इज मेड अप ऑफ टू मॉलिक्यूल्स, जिसको एक बोलते हैं हाइड्रोजन, एक होते हैं ऑक्सीजन. नाउ टू मॉलिक्यूल्स ऑफ हाइड्रोजन है वाटर में, और वन मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन है.
Now last one is water. Is water the molecules of water bond together? Now हम लोग water flow पे हम लोग जब float करते हैं, just mainly because of buoyant force, जिसको हम लोग buoyancy कहते हैं. Turn to the next page. Water एक neutral substance है. इसका मतलब वो ना ही acidic है, nor base है, ना ही basic है. And it is universal solvent. वो एक solvent है, solvent liquid होता है. और एक यूनिवर्सल सॉल्वेंट क्यों है? क्योंकि आप कुछ भी जब डालोगे पानी के में वो डिसॉल्व हो जाएगा. ओके ना, जो चीज़ें डिसॉल्व हो जाती है उसे हम लोग सॉल्युबल कहते हैं, जो डिसॉल्व नहीं हो पाती है उसे इनसॉल्युबल कहते हैं. तो वाटर के अंदर जनरली जो चीज़ें डिसॉल्व हो जाती हैं उसे हम लोग सॉल्युबल वाटर बोल सकते हैं. और जैसे एग्जाम्पल आप देखो, शुगर, सॉल्ट है ना, ये डिसॉल्व हो जाते हैं, तो इसे हम लोग सॉल्यूट कहते हैं. सॉल्यूट होता है जो पानी में मिक्स हो जाता है या फिर नहीं मिक्स होता है. रिमेंबर, डिपेंडिंग अपॉन सॉल्युबिलिटी एंड इनसॉल्युबिलिटी, राइट. तो इस लिक्विड को अब हम लोग क्या बोलेंगे? सॉल्यूशन बोलेंगे. क्योंकि अब सॉल्यूशन का मतलब हुआ कि उसके अंदर सॉल्वेंट भी है जैसे पानी, और उसके अंदर सॉल्यूट भी है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जैसे नमक सब्सटेंस जो प्रेजेंट होता है किसी भी लिक्विड में उसे हम लोग सॉल्यूट कहते हैं, और लिक्विड को हम लोग बोलेंगे सॉल्वेंट. और सॉल्यूट और सॉल्वेंट क्या बनते हैं? सॉल्यूशन. क्या फॉर्म करते हैं? सॉल्यूशन. ना सॉल्यूशन दो तरह के होते हैं, एक सॉल्युबल सॉल्यूशन होगा, एक इनसॉल्युबल सॉल्यूशन होगा. जो सब्सटेंस मिक्स हो जाता है लिक्विड में सॉल्वेंट में उसे हम लोग सॉल्युबल सॉल्यूशन बोलते हैं, और जो सब्सटेंस मिक्स नहीं होता उसे हम लोग इनसॉल्युबल सब्सटेंस बोलते हैं, इनसॉल्युबल सॉल्यूशन कहते हैं. ना नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग ये भी पढ़े हैं, हाउ टू रिमूव इनसॉल्युबल सब्सटेंस फ्रॉम वाटर. ना अगर पानी में से आप इनसॉल्युबल सब्सटेंस निकालना हो, रिमेंबर वो इनसॉल्युबल होना चाहिए, क्योंकि इनसॉल्युबल वो जल्दी निकल जाता है क्योंकि वो अभी तक प्रॉपर तरीके से मिक्स नहीं हुआ है पानी में, राइट. तो उसे हम लोग दो प्रोसेस से हम लोग अलग कर सकते हैं पानी से, उस तरह के सब्सटेंस को हम लोग पानी से अलग कर सकते हैं दो प्रोसेस से. एक है फिल्ट्रेशन. फिल्ट्रेशन इज़ अ प्रोसेस टू सेपरेट इनसॉल्युबल सब्सटेंस. सो चिल्ड्रेन, वी हैव ऑलरेडी लर्न दिस बिफोर इन द प्रीवियस लेसन, हाउ टू रिमूव इनसॉल्युबल सब्सटेंस फ्रॉम वाटर, राइट. तो एक पहला प्रोसेस है फिल्ट्रेशन. फिल्ट्रेशन इज़ अ प्रोसेस टू सेपरेट इनसॉल्युबल सॉलिड सब्सटेंस फ्रॉम लिक्विड. ना हम लोगों को किससे पास कराना पड़ता है उसे, उस तरह के सोल्यूशन को जो इनसॉल्युबल है उसको हम लोग अगर फिल्टर पेपर से पास कराएंगे तो क्या होगा, आपका सोल्यूशन में से आपका सॉल्वेंट और सॉल्यूट अलग हो जाएगा. समझ में आया? अलग हो जाएगा मतलब आप उसको सेपरेट कर सकते हो. तो यहाँ पे एक प्रोसेस है, यहाँ पे एक्सपेरिमेंट है, प्लीज़ सी दैट वी हैव लर्नड अबाउट दैट. तो हम लोगों ने ये कंक्लूड किया था दैट जो लिक्विड क्लियर वाटर जो हम लोगों ने फॉर्म किया था फिल्ट्रेशन से उसे फिल्ट्रेट कहते हैं, और जिसे हम लोग सॉल्वेंट भी कहते हैं. और जो इनसॉल्युबल सब्सटेंस था जो उसमें जो रह गया वापस उसी में रह गया उसे रेसिड्यू बोलेंगे, जिसे हम लोग सॉल्यूट कहेंगे, राइट. ना फिल्ट्रेशन हमारे डे टू डे प्रोसेस में कहाँ कहाँ पे होता है, जैसे वैक्यूम क्लीनर्स में आप देखोगे डस्ट पार्टिकल्स और जर्म्स को हम लोग हटाने के लिए किस तरह से सेपरेट करते हैं. कॉफ़ी मेकर में भी आप कॉफ़ी सीड्स को और कॉफ़ी को लिक्विड को आप सेपरेट करते हो. टैप्स को हम लोग जर्म्स और इंसेक्ट्स टैप्स यूज़ करते हैं, जहाँ पे जर्म्स और इंसेक्ट्स को सेपरेट करते हैं पानी से. एयर कंडीशनर में भी हम लोग देखेंगे कि हवा को, ठंडी हवा को हम लोग डस्ट पार्टिकल से सेपरेट कर देंगे. ओके ना, इन द नेक्स्ट अनदर प्रोसेस जहाँ पर हम लोग इनसॉल्युबल सब्सटेंस को सेपरेट कर सकते हैं वाटर से, वो है सेडिमेंटेशन डिकैंटेशन. सेडिमेंटेशन डिकैंटेशन एक्चुअली एक ही प्रोसेस है, और इस प्रोसेस में हम लोग देखेंगे कि किस तरह से एक जार आप पानी में लो और उसमें पानी है और सेडिमेंट्स भी है. सेडिमेंट्स जिसको हम लोग सॉल्यूट कहते हैं, उसके अंदर अगर आप मिट्टी रख दोगे तो सारे मिट्टी जो है, जो इम्प्योरिटीज़ हुआ, जो आपका इनसॉल्युबल सब्सटेंस हुआ, वो नीचे रह जाएगा, नीचे जम जाएगा, और वो उसके हम लोग सेडिमेंट्स कहते हैं. और फिर हम लोग ऊपर से जो बाकी लिक्विड है उसे हम लोग ट्रांसफ़र कर सकते हैं अलग जार में. तो इस ट्रांसफ़र को डिकैंटेशन बोलते हैं, और सारे जो डिपॉजिट जो हो जाता है नीचे, सारे जो इनसॉल्युबल सब्सटेंस हम लोग के पानी में डिपॉजिट जो हो जाएंगे बेस में, बॉटम में, उसको हम लोग सेडिमेंट्स कहते हैं. एंड दिस होल प्रोसेस इज कॉल्ड सेडिमेंटेशन. वेरा जो पानी क्लियर वाटर को जो हम लोग सेपरेट करते हैं, ताकि इस तरह से केयरफुली हम लोग को लिक्विड को सेपरेट करना पड़ेगा, पोर करना पड़ेगा, ताकि हम लोग सेडिमेंट्स को वापस वहीं इसी जार में रख सकें. इस प्रोसेस को हम लोग डिकैंटेशन कहते हैं, राइट. नाउ हम लोग नेक्स्ट टॉपिक आएंगे, रिमूवल ऑफ सॉल्युबल सब्सटेंस फ्रॉम वाटर. ना क्या करना पड़ता है अगर वो सोल्यूशन हमारा, उस सोल्यूशन में अगर हमारा जो इम्प्योरिटीज़ है, वो जो हमारा सॉल्यूट है, अब तक हम लोगों ने पढ़ा कि हम लोग किस तरह से एक सोल्यूशन में से, एक इनसॉल्युबल सोल्यूशन में से
सल्यूट को हम लोग बाहर सेपरेट करते हैं सॉल्वेंट से। अब हम लोग पढ़ेंगे एक सॉल्युबल सॉल्यूशन में से किस तरह से पानी से सेपरेट करेंगे हम लोग सॉल्यूट को। ना पहला प्रोसेस है एवापोरेशन। प्लीज़ कम टू पेज नंबर 80। ओके, ना एवापोरेशन में अगर आप नोटिस करोगे, प्लीज़ सी द डायग्राम। इस ये एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ पे आप कन्वर्ट कर सकते हो लिक्विड को वेपर में। तो इसको प्रोसेस को बोलते हैं एवापोरेशन। तो आप देखोगे वाटर जब आप उसको हॉट उसको हीट अप करोगे, वाटर जब गर्म होता है तो ऑटोमेटिकली वो वेपर में फॉर्म हो जाता है, राइट। तो अगर आप उसको टेम्परेचर ज़्यादा दोगे तो वो वेपर में फॉर्म हो जाएगा, चाहे वो सनलाइट के ज़रिए लिक्विड। आप देखोगे टेम्परेचर बढ़ता है तो हमारे सारे पानी जो है सूखने लगते हैं और हवा में चले जाते हैं, इसे हम लोग वाटर वेपर कहते हैं। दिस प्रोसेस इज़ कॉल्ड एवापोरेशन। ना वाटर कंटेनिंग सॉल्युबल इम्प्योरिटीज़, जैसे एग्जाम्पल देखिए सॉल्ट, शुगर, ये सब क्या होते हैं, ये सब सॉल्युबल होते हैं, ये सब जाके पानी में डिजॉल्व हो जाते हैं, राइट। तो इस सॉल्ट एंड शुगर को हम लोग सॉल्यूट कहेंगे। लेकिन जब हम लोग हीट करेंगे तो सारा पानी जब हवा में चला जाएगा तो क्या रह जाएगा हमारे पास वापस से, वो सेम इम्प्योरिटीज़ जो सॉल्ट और शुगर था वो वहीं पे रह जाएगा और सारा पानी हवा में चला जाएगा, वेपर बन जाएगा और स्केप हो जाएगा। स्केप मीन्स हवा में चला जाएगा। एंड ये जो इम्प्योरिटीज़ है वो आपका वैसे ही रह जाएगा, चाहे सॉल्ट या शुगर जो भी है आपका। तो एक ऐसा सोल्यूशन जहाँ पर हम लोग देखें कि एक सॉल्युबल सोल्यूशन था जहाँ जिसमें इधर शुगर वाटर है या फिर सॉल्ट वाटर है, तो हम लोग किस तरह सेपरेट कर सकते हैं वाटर को शुगर से या सॉल्ट से, हम लोग एवापोरेशन से सेपरेट करेंगे। तो व्हाट इज़ दिस प्रोसेस, द प्रोसेस ऑफ कन्वर्टिंग अ लिक्विड टू वेपर इज कॉल्ड एवापोरेशन। एंड वाटर कंटेनिंग सॉल्युबल इम्प्योरिटीज़ लाइक सॉल्ट और शुगर इज हीटेड एंड ऑन हीटिंग वी फाइंड दैट वाटर चेंजेस इनटू वाटर वेपर एंड स्केप, राइट। इस इम्प्योरिटीज़ जो हम लोग रह जाते हैं वो आपके सॉल्ट और शुगर हुआ, इस होल प्रोसेस को एवापोरेशन बोलेंगे। प्लीज़ सी द डायग्राम, दिस एक्सपेरिमेंट, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, नाउ एवापोरेशन एक्सपेरिमेंट, प्लीज़ सी, एम इज़ एक्सपेरिमेंट नंबर एक्टिविटी 6.7। ओके, नाउ व्हाट इज़ आर एम, एम इज़ टू डेमोंस्ट्रेट द प्रोसेस ऑफ एवापोरेशन। व्हाट आर द मटेरियल्स रिक्वायर्ड, सॉल्ट, वार्म वाटर एंड अ बोल। प्रोसीजर, टेक अ बोल एंड पुट सम वार्म वाटर इन इट, देन एड 2 टेबलस्पून ऑफ सॉल्ट इन इट, शेक इट प्रॉपरली, लीव द बोल इन एन ओपन प्लेस फॉर एन आवर, ऑब्जर्व द बोल एंड नोट वॉट हैपन। ना नोट कीजिए क्या हो रहा है आपका, आप नोटिस करोगे कि ये वार्म वाटर में सॉल्ट पूरी तरह से डिजॉल्व हो गया। यू विल नोटिस दैट वाटर एस्केप एंड सॉल्ट रेसिड्यू। तो आप जब उसे हीट करोगे, लोअर द बोल इन एन ओपन प्लेस फॉर एन आवर। आपने जब टेक अ बोल एंड पुट सम वार्म वाटर, जब आपने वार्म वाटर डाला था तो आपने क्या नोटिस किया कि सारा वाटर जो है वार्म है तो सारा पानी एवापोरेट हो गया। एंड यू विल नोटिस दैट वाटर एस्केप, सारा वाटर भी एस्केप हो गया एंड हमारे सॉल्ट हमारे बोल में क्या रह गया, रेसिड्यू रिमेन्स इन द बोल। तो वाटर हैज़ कंक्लूजन इज वाटर हैज़ एवापोरेटेड एंड द सॉल्ट डिजॉल्व इन वाटर हैज़ रिमेन इन द बोल। तो दिस एग्जैक्टली हैपन्स वेन सॉल्ट एवापोरेट्स फ्रॉम सी वाटर। तो ये ऐसे ही होता है जब हम लोग देखते हैं सी वाटर में से सॉल्ट सॉल्ट वहीं के वहीं रह जाते हैं और सारे वाटर एवापोरेट हो जाते हैं सनलाइट की गर्मी से, हीट से। ओके, और हम लोग नोटिस करते हैं कि सारे सी वाटर जो है वो पाइल्ड अप हो गए शोर में। सी शोर में आप देख गए होंगे, आपने नोटिस किया होगा कि सारे जो है पानी एवापोरेट हो जाते हैं और सॉल्ट व्हेन सॉल्ट एवापोरेट्स फ्रॉम सी वाटर एंड गेट्स पाइल्ड अप इन द शोर, सारे शोर में जाके डिपॉजिट हो जाते हैं, राइट। नाउ नेक्स्ट नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट विल डू इन द नेक्स्ट क्लास, दैट इज डिस्टिलेशन। ओके, डिस्टिलेशन इज अ लॉन्ग प्रोसेस, आई विल एक्सप्लेन टू यू इन द नेक्स्ट क्लास एंड वी हैव लिटिल टॉपिक्स लेफ्ट फ्रॉम दिस लेसन। अनदर वन आफ्टर डिस्टिलेशन विल गो टू द रिमूविंग जर्म्स फ्रॉम वाटर, बट आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू टू प्लीज़ गो थ्रू ईच एंड एवरी पॉइंट दैट इज गिवन टू यू इन दिस लेसन, सो दैट when we are meeting for the class at least we are updated, we are up to date, and whatever is happening in the class please go through that, go through the lesson. If you have any queries just text me. Thank you so much children, have a nice time.